Say hi. क्या हुआ? आप इतना गुस्सा में क्यों हो? और हाँ जी, यहाँ पे हमें जो हमारे ऑटो वाले भैया हैं महेंद्र से, उन्होंने हमें बताया कि ये सूर्य वाले के समोसे बहुत अच्छे हैं। डैडी बर्ड लेके समोसे समोसे क्या समोसा और ये झलोरी गेट, झलोरी गेट से सूर्या नमकीन। ओके, सुना है बहुत फेमस है। अब देखेंगे मेरे से अच्छा बना पाते हैं आगे। खाएंगे फिर बताएंगे। क्या कह रहे हैं आप? किससे बोल रहे हैं आप ये बात? हाँ जी, ये चाहिए, क्या चाहिए? ये देखो इन्हें। क्या तुम आँखों से बताना, हम तेरे हो जाएंगे। तुम हमसे शर्माना, हम समझ जाएंगे। हाँ, तो फिर आज है हमारी एंगेजमेंट एनिवर्सरी। यस। और ऑफिशियली हमें एक दूसरे का हुए हो गए हैं 5 साल। यस। डैडा बर्ड, बेबी बर्ड, आप लोग कहाँ आ गए हैं? ओ माय गॉड, तो क्या आप इसी फोर्ट में रहने वाले हैं? हाँ, तो हम लोग आ गए हैं द गोल्डन फोर्ट, द ब्यूटी। और बात की बात है कि हम यही रहने वाले हैं। हम यही रहने वाले हैं। First gate, that is called Suraj Pole. Called Ganesh Pole. This one is third, Hava Pole. Hava Pole. अंदर। Hey. अब हमारी गाड़ी चली पपेट शो देखने। Desert Cultural Center Museum, puppet show. वो अंदर से सब कुछ देख सकते हैं और बाहर से ये जो देख रहे ये पुराने समय का दरबार है। मतलब ये तो आप व्हाइट चेयर देख रहे हो, ये किंग की चेयर।
ओके। ये सब जो बड़े बड़े स्टेप्स हैं यहाँ पे उनके एडवाइज़र, वॉरियर्स वगैरह सब सलाहकार वगैरह यहीं बैठते थे। ओके। और ये ग्राउंड फ्लोर जहाँ पे अपन खड़े होते हैं, यहाँ पे पब्लिक जो फोर्ट के अंदर रहती थी, उनको कोई भी प्रॉब्लम होती थी तो वो प्रॉब्लम्स लेके यहाँ पे आते थे और वहाँ से वाला सोल्यूशन देते थे। ये जो आप सब देख रहे हैं ये हाथ है, ये सब रानियों के। अच्छा, क्या? ये जो हाथ है, ये जो हाथ बने हाँ हैं, जी, हाँ जी। ये सब रानियों के हैं। ओके। ये सबसे ऐसे भी अपने बिल्कुल, क्योंकि वो लंबी आप फोर्ट की वॉल देखेंगे या कोई भी पुरानी चीज़ देखेंगे उस तरह ये जो है सामने। ये है पटवा हवेली। अच्छा, ये भी ये मॉन्यूमेंट है, ये आप लोग बाहर फोर्ट के बाहर है तो जब भी आप बाहर जाएंगे तो आप इसको देख सकते हैं। हवेली बेसिकली सेम होती है जहाँ पे अभी आप स्टे कर रहे हैं, वो 100 साल पुरानी है, आप जहाँ स्टे कर रहे हैं वो 500 साल पुरानी। वो सब राजा लोगों के ट्रेडर्स और वो थे, तो उसके लिए वो उन्होंने उनको हवेली बनाने का परमिशन दिया। और वो 5 हवेलियों का ग्रुप है क्योंकि 5 भाई थे। ओके। तो इसलिए वो 5 हवेली, अंदर से इंस्ट्रक्टर सब सेम है, विजिट आप कर सकते हैं कभी भी आप जाएंगे। 바람이 불어온 그 밤에 꺼진했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야 Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸 좋았던 기억이 이제 남아있지 ये अपन 5 सफारी डेजर्ट सफारी। 눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까 너를 바라만 보고 있어도 좋아 아무 말도 하지 않아도 난 좋아 भैया क्या नाम है आपके ऊँट का? बबलू भैया, सही से चलना, ठीक है? छोटा बच्चा भी है हमारे साथ। क्या कहते हो बबलू भैया आप? आ जाओ। ये कियान। मामा आप तो कैमल राइड कर ले यार मेरे को। ओ बावली। तुमने बोला था गाड़ी में घुमाऊंगी बस। है ना पापा साथ? देखो देखो हम पापा साथ ही चल रहे हैं। ये को ये बोला गया था कि जब ऊँट नीचे बैठेगा तो आपको अपना वेट पीछे की तरफ रखना है पापा बहुत पहले से तैयार रेडी हाँ देखो ये
ओके ओके सर जी, सर जी। सीबिया सा कलंदर रवि दर दम्बे नंबर लाल मोरी दी अरे क्या नी लड़ती जो ही मोरी दी टूटी मुझे लानती ये लेटाना सर पे मटके रखे हुए नंगे पांव गिलास पर अपने शरीर का संतुलन बनाती